संबलपुर जिल्लार बुर्ला पुलिस को मिली बड़ सफलता। पुलिस चढ़ाऊ कर विपुल परिमाण कफ सिरप जबत करने संपृक्त थिबा 3 जन अभियुक्तों को गिरफ्त कर। गतकाली विलंबित राति बुर्ला पुलिस पेट्रोलिंग करुवा समय ओडी 284278 नंबर विशिष्ट एक धला रंगर गाड़ी में कफ सिरप चोराचालान होता सूचना मिलता। तेरे पुलिस यह गाड़ी को किरबा छक निकट अटकाइबा चेष्टा करथिला, मात्र गाड़ी द्रुत गति खसी पलाइबा उद्यम करथिला। यहाँ पर पुलिस गाड़ी पिछा करी गाड़ी को जबत करने सहित गाड़ी भितर 4टी बैग मोट 1200 बोतल कोडिन युक्त एस्कफ कफ सिरप जबत करने सहित गाड़ी में 3 जन अभियुक्तों को गिरफ्त कर। बुर्ला थानार इन्स्पेक्टर संतोष कुमार केस बुर्ला थानार पुलिस स्टाफ से पेट्रोलिंग करुले। आज सकाल भोर 4:45 समय से पेट्रोलिंग कला बेले खबर पाइले जे संबलपुर आड़ू बुर्ला आड़ को गोटे मारुति स्विफ्ट डिजायर कार जार नंबर है ओडी 284278 से कार रे बहुत परिमाण कफ सिरप इलीगल ट्रांसपोर्टेशन होची। ए खबर पाई से किरबा छक जगी रही एवं से कार आसुथिबार देखिक इनफॉरमेशन अनुसार से कार को अटकाइबा चेष्टा कले, किंतु से कार न अटकी से आगू माड़ी चलला और से चेज कले। चेज करके अनुराधा हॉल रेसिडेंसी अच्छी किरबा छक से पाखापाखि से कार को धरिया सक्षम है। से कार 3 जन लोक बसते, जन ड्राइवर और 2 जन से 3 जन जो धरा से कार दर जांच कराला। से 4टा बैग थिला, से बैग रे पाखापाखि 1200 कफ सिरप बोतल एस्कफ कफ सिरप कहते 100 ml गोटे गोटे बोतल क्वांटिटी 100 ml 1200 बोतल रिकवरी है। से पचरा से सोर्स टा जो अच्छी कटक से आनी स्वीकार कले इलीगल ट्रांसपोर्टेशन करते सहर में विभिन्न जगह सप्लाई कर गिरफ्त कर 3 जन को। तो से गिरफ्त कर जो कार को जबत कर इनवल्व अच्छी कार को जबत करने जो 1200 कफ सिरप बोतल को सीजर कर सहित 3टी मोबाइल फोन सीजर कर केस तदंत चली आज कोर्ट फरवर्ड कर। संबलपुर तृप्तिमयी पंडा अजित बंछल को रिपोर्ट हिरांचल लाइव।